बर्तमान डांस चलती खाई सारा भाई चिकेन गुड़ गुड़ नाले नाल ये कषा काढ़ी रखाई। तो फ्रेंड्स आम आसी पहुँचे बर्तमान कोइलीघुगर जोटा रोचे झारसुगुड़ा जिले में। तो आम काली जाऊँ जल महादेव ये हूँ 227 किलोमीटर रास्ता। तो आम आसिक राति गोटे ढाबार नाइट हल्ट कलु से पुणी सका उठिक आम आसी पहुँचलु दिन 10टा 11टा हो आसी पहुँचलु। तो ये बहुत सुविधा रही है जो जगह ये सुविधा माने ये जो भोजी करने देखो छोट छोट सब पिंडी तैयारी कराई पिंडी ये भोजी कर खाइबे आउपटे पानी व्यवस्था रही माने सब पिंडी गोटे गोटे पानी टेप बसाई आपर पानी कौन असुविधा रही आउ दी साइड्रे सेपट साइड्रे एपट साइड्रे ये पिंडी तैयारी कराई आउपटे यहाँ हूँ मझे गोटे रास्ता आउपटे भी पिंडी तैयारी कराई माने भोजी पाई। तो जगह बहुत बढ़िया लगुच आसी पहुँचले ये गेट्र फास्ट एंट्री मात्र 50 टका नौ माने भीतर को जो एंट्री कले। तो आसिक आमर भोजी भात सरी जाइए माने रंधा सरी जाइए बर्तमान जाऊे आम झरणा पाक वाटरफॉलटा से गाधेबा। आउ झारसुगुड़ा केते किलोमीटर मुझे देखी ना से वीडियो लास्ट आपको कहीदेमी जोटा झारसुगुड़ा केते किलोमीटर होची। किंतु आम जे थिले जो बलांगीर माने जल महादेव रू माने हरिशंग पाखरे जो आमर जल महादेव से हूँ 237 किलोमीटर। तो मुझे वीडियो लास्ट आपको कहीदेमी आप यू झारसुगुड़ा केते किलोमीटर होची अल्पटा बेसी दूर नुहे। तो एबे यहाँ ही पार्किंग एरिया एपटे गाड़ी सब थुआई एपटे एपटे मझे ये कम चलती ये भी से भोजी गोटे बोधे कम हम लगुच सब माटी फाटी सब ताड़ दी यपटे आगु रोचे रास्ताटा हूँ वाटरफॉलटा। तो से देखा केमती कौन के बहुत तो गाड़ी ये बहुत लोग आसछन्ती माने देखो ये सब गाड़ी पूरा भर्ती पार्किंग एरिया गाड़ी सब भर्ती एपटे एपटे आर मुंड जाए पूरा खाली गाड़ी सब भर्ती। दुकान भी अच्छी ये आइसक्रीम दुकान एपटे जो छोटिया छोटिया दुकान ये सब पिला खेलना आउ कंठे दुकान सब रही आइसक्रीम दुकान सब एपटे गोटे मंदिर रही कौ मंदिर चलती देखा एवठू तौक ओह्लैवा पड़ो ये सीढ़ी कराई सीढ़ी तौक ओह्लैवा पड़ो तौक ओह्लैले तले जाकि रही जो वाटरफॉलटा रही से गछ देखा जाऊनी। तो तौक गले देखा से वाटरफॉलटा रही एपटे हूँ मंदिर आले गोटे से गोटे मंदिर देखा जाऊँ कौन मंदिर मुझे जाने ना तौक गले पचारे जना पड़ो। तो तार तौक जा देखु भाई मैंने ये पाती मांगड़ आइसक्रीम खाऊ।
ओह्लैली आरपटे तो एपट गोटे तलू माने झरणा पाखर गोटे सीढ़ी अच्छे सीढ़ी चढ़ी आसिली तो एपटे लोक देखूँ के एपटे लोक के देखते रोषे कर माने बर्तमान खाइबा टाइम सब खाऊँ बसिकी माने गाड़ी सब आरपटे थुआई गाड़ी सब आरपटे बेसी किंतु एपटे बेसी भोजी कर आम तो आरपटे आम तो फास्ट मुंडे बड़ी कर एपटे भी सब पिंडीर व्यवस्था रही पिंडी तैयारी साड़ा बण भितर जंगल भितर पिंडी तैयारी कराई दुकान भी किसी बसची माने स्टेशनरी दुकान किसी बसची से दुई तीन दुकान बसची बहुत लोग एपटे भोजी कर भोजी खाई सारा आउ गोटे ये सावधान रही सांग मैंने माने पाती मांकड़ एत पाती मांकड़ जोटा कि हरिशंकर आम जाए हरिशंकर टू ये आहरी बेसी पाती मांकड़ माने मोबाइल पत्र जिनस पत्र बैग पत्र आप सावधान रखते ना नहीं पड़े जंगल को आईबे जंगल नहीं बुलूवे देखो ये सब खाई सब खोली पकाते खोले सब बुली बुली खाऊँ कि बहुत ये हरिशंकर टू ये जगार कि बहुत पाती मांकड़ तो मांकड़ प्रति टी सावधान रे देखो मांकड़ सब केमती बोलूँ केते मांकड़ देखो ये ये सब पाती मांकड़ माने बड़ मांकड़ ना सब ये पाती मांकड़ टिके मौका पाइले आप नहीं जी जिनस रोषी कार्य मैंने पूरा रेडी हो जाए बर्तमान टे नाच हम आम जो कमेडियन भाई अच्छा मिटू तार टे नाच हम जबरदस्त नाच आप देखु हौ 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 बर्तमान डांस चलती पूरा शहे शहे पूरा हिजरा डांस हम मिट्टू कमेडियन नाच कार्यक्रम सर बर्तमान खाइबा खाई सारा जी भाई चिकेन गुड़ गुड़ नाले नाल ये कषा काढ़ी रखाई कषा किए खाइला एतियो केने कषा किए खाईगला निहाय तो फ्रेंड बर्तमान आम खाइबा सरला ये जिनस गुचागुची मैंने बंधाबंधी चलती सब गाड़ी बंधाबंधी चलती एथर जीवा दिन आसी 2टा 2:30 है आज हूँ लास्ट आउ बुलाबुली ना सीधा एठू घर को आम झारसुगुड़ा सीधा डायरेक्ट आम बालेश्वर जावा घर को सीधा आ कौन जगह जीवा ना आज 5 दिन 6 दिन होगा जहाँ टोटाल आम 15-20टा खंडे जगह देखीदे बुलदेले तो ये वर्ष आज लास्ट तो आउ गोटे कथा जो कहते आपको झारसुगुड़ा आप आसन झारसुगुड़ा ये कोइलीघुगर को 50 किलोमीटर रास्ता आपड़ आसतु फैमिली नहीं फैमिली प्रोग्राम करूँ ये आसतु बुलाबुली करूँ आ जगह ये फील्ड बहुत बड़ पानी सुविधा पिंडी सीधा सब सुविधा रही आप गाधे पाखर सब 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 सुविधा रही एंट्री फी बेसी नहीं मात्र गेट पास माने जो एंट्री 50 टका नौ बहुत बढ़िया जगह आसतु ये बुलाबुली करूँ एंजय करूँ तो सांग मैंने आज ये आज भिडियो ये रखुचु पुणी देखा घर गले आ गोटे नेक्स्ट वीडियो टाटा बाय बाय लव यू ऑल।